केल से हम अरंकेल तक जा रहे हैं। हमें क्या पता होगी ना। कि जवानी हमारे किस लेवल पे। अब बहुत मुश्किल है जवानी। चल रहा हूँ। क्या खाते हैं? हाँ, सब्जी खाते हैं और क्या खाते हैं? मुगरे वुगरे कोई नहीं है पीछे। अच्छा जी, थकन जो है वो उतर जाएगी। इतना खूबसूरत नज़ारा है। भाई साहब ये see you on next destination. हम वापस पहुंच चुके हैं।